नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दोस्तों का एमके इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास एक सेटअप बॉक्स है फ्री टू एयर का। इसमें क्या है प्रॉब्लम, जो इसका जो ऑडियो है वो चिरचिरा के आ रहा है। वॉल्यूम इसका मैंने फुल कर रखा है और आवाज़ जो है इसका चिरचिरा के आ रहा है। आप देख सकते हैं इस रजिस्टर पे जो है हमारा 7 वोल्ट आ रहा है, लेकिन इस रजिस्टर पे हमारा कोई वोल्ट नहीं आ रहा है। मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे 7.4 वोल्टेज आ रहा है, इसके दूसरे सिरे पे 7.3 आ रहा है, 4 आ रहा है, और इस रजिस्टर पे हमारा कोई सप्लाई नहीं आ रहा। इस रजिस्टर के ऊपर से इस रजिस्टर के ऊपर में एक जम्फर लगा देना है। मैं लगाता हूँ और फिर मैं दिखाता हूँ आपको। एक पॉइंट हमें यहाँ सोल्ड करना है और दूसरा पॉइंट जो है, अब आप सुन रहे होंगे कि इसका आवाज़ कितना क्लियर हो गया है। जो साउंड का है माइनस प्लस वो भी हमारा हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है।